इतनी खतरनाक जिंदगी में मैंने नहीं देखा ऐसा ट्रिप। बहुत खतरनाक है। मैं ऊपर से नीचे आया हूँ, आपको दिख इस तरह से ऊपर से नीचे आया हूँ, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही। इतनी खतरनाक, हमारे लोग अभी ऊपर ही है। ये जगह ये शहीद ठहरा, मैं बिल्कुल ऐसे ही नीचे आया हूँ। यहाँ से यहाँ तक आया हूँ ना, बहुत सर्दी लग गई है मुझे, बहुत ज़्यादा। ये देखिए ये और है, बहुत खतरनाक। ये बिल्कुल खतरनाक बात है। मैं यहाँ से वहाँ से मैं तैर के यहाँ आ गया हूँ। यहाँ पे एक टेस्ट है, सामने से ऊपर से नीचे बनना आ रहा है। हमारे लोग अभी ऊपर हैं, फिर भी मुझे सर्दी लगी है। ठंडा पानी है यहाँ पे, बहुत ठंडा पानी है। हंसी आ रहा है, ये को देखना। भी पहुंच गया है। तो सही ला रहा हूँ। I'm picking up books to get inside the heads of the ones who happen to life instead of it happening to them. I wonder if I'll make a difference like that, even if it don't happen fast. हम पहुंच गए। हम यार फीलिंग्स बता यार, हमार फीलिंग्स बता यार, बता यार क्या कैसा फील हुआ? अल्लाह का शुक्र है, हमारे यहाँ ना पहुंच गया आराम से। अब किसी तरफ पहुंच गया, बस जा रहे हैं आगे। पहले यहाँ से आए थे, पानी ही पानी है आगे। आ जाओ, ठीक है, ख्याल से। यहाँ पे खड्डा है, लो ठंडा पानी है यार। अरे भाई आ जाए यार जल्दी, ठंडा पानी कितनी है देखा। हमारे ख्याल से मेरा मोबाइल पकड़ लेना, वहां से आगे आगे जा, आगे जा, मोबाइल पकड़ लेना। यहाँ से जगह है, मैं यहाँ पे जा वो यार ना ख्याल से। नसीब भाई कैसी फीलिंग है? एक्साइटेड यार, ये सीन चेक करें यार आप, कसम से कहाँ आ गए हम लोग। फिर से नीचे उतरना है हमने यार, कहाँ फंस गया? फिर से नीचे उतरना है, अब देखें फिर से जंप है शायद, देखते हैं ठहरे आपको दिखाते हैं। गाइस नीचे देखें, हमने जंप लगा के नीचे जाना है। हमारे यार कुछ भी नहीं होगा, ठीक है,
जंप लगाना है, कुछ भी नहीं होगा सच्ची। आशा बड़े पाऊंगा सीन देखें कितनी मजे का सीन है। गरीब भाई बैठे हैं शहीद और आरिफ भाई वहाँ पे जा रहे हैं। हमाद तू वहाँ पे जंप लगाते है, यहाँ से ये देख यहाँ पे जंप है। ये पत्थर रखा है, इधर गिर जाएगा ना, खा इधर पत्थर है, छोड़ उसे वहीं पे चलते हैं। इधर यहाँ से खाली जंप मैं नीचे ठहराऊंगा। भाई ने जंप लगा दिया। हाँ मुबारक किनो कितनी प्यारा सीन है। यहाँ से फिर से नीचे चढ़ना। Paint my life into a masterpiece, coloring it how I want it to be. Won't stop till I see what जंप लगा रहे फिर से। सर्दी बहुत है, ठंडा पानी है। यहाँ से जंप लगा के नीचे जाना। नीचे बहुत ज़्यादा सर्दी है नीचे। तरफ नहीं बना फिर मैं ले हमारे तो हसीब इधर देख। यहाँ ऊपर से नीचे आए हैं हम अभी तैर के। हसीब ये
सीन चेक कर रहे हैं। ओए होए होए, don't happen fast. There's so much more that I feel. और I won't stop until I am लव यू टू ईरान। शेरी यार, पत्थर तुझसे कहाँ उठाया जा सकता है? I won't stop until I discover. शेर ना उठा यार, बहुत वजनी है। ओ तेरी खैर। गाइस कैसे हो आप लोग? हमाद यार तू फीलिंग बता अपनी यार, ट्रिप पे आया हमारे साथ। हमारे इधर सो रहा बस। ये भी आपको पता है, पीछे जो बड़ा जंप था, जंप लगा है, अंदर चला गया, फुल अंदर। भाई फिर से गड्ढा, क्या करें यार? तो हमारा ट्रिप अब यहाँ तक था। यहाँ पे आके अब नदी आ गई है, डैम जिसको बोलते हैं। तकरीबन सुबह 8 बजे हम आए थे, अब टाइम हो रहा है 6 का टाइम हो रहा है। तो अब कश्ती आएगी, हमें यहाँ से कश्ती ले जाएगी बोट। अब ये आ गया बोट जिस पे हम जाना है। अरे भी बैठो जल्दी। हमाद ईरान पहुंच गए हम अपनी मंजिल पे। यहाँ से अब डाले वगैरह करवा के फिर हम चले जाएंगे। ये आरिफ सारा बहुत ही इंजॉय किया हमने यहाँ पे। ये ट्रिप हमारी ज़िंदगी का सबसे अच्छा ट्रिप था। पहले हमने वहाँ पे गए थे पहाड़ी वाले इलाके में चश्मे के बाद फिर हम यहाँ झील पे आए थे वापसी। बहुत ही मज़े का सीन है, बहुत आपको दिखाऊंगा, बहुत मज़े करेंगे। हमारा ट्रिप खत्म हुआ। अरे भाई जबरदस्त, आप कमेंट दे दें फिर हम 10 आउट ऑफ 10 खत्म करते हैं। शायर भी आप कमेंट दें फिर हम ब्लॉग खत्म करते हैं। आप सबका शुक्रिया, आपने हमारा ब्लॉग देखा और ये बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था।